ये हमारा सवाल है। A train traveling at uniform speed passes by a platform 220 meter long in 30 seconds and another platform 325 meter long in 39 seconds. Find the length of the train and speed of the train. तो इसमें क्या दिया है कि दो अलग अलग प्लेटफॉर्म है, ठीक है। एक 220 मीटर का जिसको वो 30 सेकंड में कवर करता है, ठीक है, और एक है 325 मीटर का जिसको वो 39 सेकंड में कवर करता है। क्लियर? तो हम जानते हैं कि जब भी एक ट्रेन एक प्लेटफॉर्म को कवर कर रहा है, क्रॉस करके जा रहा है, मतलब वो खुद की जो लेंथ है वो क्रॉस करेगा प्लस प्लेटफॉर्म का लेंथ क्रॉस करेगा। नहीं, यहां से ट्रेन शुरू हुआ, जब क्रॉस करके पूरा यहां तक आएगा हम कहेंगे कि प्लेटफॉर्म को क्रॉस किया। तो दोनों लेंथ हमें लेनी है। ये प्लेटफॉर्म का लेंथ दे दिया है, एक प्लेटफॉर्म का 220, एक प्लेटफॉर्म का 325। ट्रेन का नहीं दिया है तो हम ट्रेन का पहले x लेंगे, ठीक है। सो लेट द लेंथ ऑफ द ट्रेन इक्वल x मीटर। दो अलग अलग केस है तो दोनों को अलग अलग करेंगे। पहली केस में हमारा प्लेटफॉर्म का लेंथ है 220 मीटर, तो टोटल डिस्टेंस जो ट्रेन को कवर करनी है वो है 220 प्लस x मीटर, प्लेटफॉर्म का प्लस खुद का लेंथ, ठीक है। पहली केस में इसको टाइम कितना लग रहा है 30 सेकंड, सो टाइम इक्वल 30 सेकंड। तो स्पीड कितना आएगा, डिस्टेंस बाय टाइम, तो 220 प्लस x डिवाइड बाय 30 मीटर पर सेकंड, ठीक है। अभी इसको भूल जाओ, दूसरे केस लेते हैं जिसमें प्लेटफॉर्म का लेंथ है 325 मीटर। सो दूसरे केस में टोटल डिस्टेंस कितना कवर करेगा, प्लेटफॉर्म का 325 मीटर प्लस खुद की x, तो 325 प्लस x मीटर टोटल इसको कवर करनी है। टाइम कितना लगा 39 सेकेंड, ठीक है। तो स्पीड कितना आएगा 325 प्लस x बाई 39, डिस्टेंस बाय टाइम इतना मीटर पर सेकेंड, ठीक है। द ट्रेन इज मूविंग विथ यूनिफॉर्म स्पीड, सो इक्वेशन 1 इक्वल इक्वेशन 2। हमें केस 1 में एक अलग स्पीड मिला, केस 2 में अलग स्पीड मिला, लेकिन क्योंकि इसमें दिया है कि ये यूनिफॉर्म स्पीड ट्रेवल कर रहा है तो मतलब ये दोनों स्पीड सेम है। सो हम लिखेंगे 220 प्लस x बाई 30 इक्वल 325 प्लस x बाई 39। अब इसको यहां पे हम क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, सो 39 मल्टीप्लाई बाई 220 प्लस x इक्वल 30 मल्टीप्लाई बाई 325 प्लस x। उसको सॉल्व करने पर हमें मिलेगा x इक्वल 1170/9, 130 मीटर, ठीक है। ये समझ में आ गया कि डिटेल में बताओ? समझ में आ गया ना? इसको सॉल्व करना है, सॉल्व करने पर हमें मिलेगा x इक्वल 130 मीटर, जो कि है ट्रेन की लंबाई, ठीक है। अभी हमें स्पीड निकालना है, तो स्पीड निकालने के लिए हमारे पास हमने दो फॉर्मूला यहाँ पे हमने पाया था, इक्वेशन 1 और इक्वेशन 2। ये दोनों इक्वेशन में किसी भी इक्वेशन में हम x का वैल्यू डाल सकते हैं, जो आपकी मर्जी, दोनों में सेम आएगा वैल्यू। तो हम ये पहला वाला लेते हैं 220 प्लस x बाई 30, सो 220 प्लस x बाई 30, इसमें हमने x का वैल्यू डाला 130, सो 220 प्लस 130 350/30, जो कि है 35/3 मीटर पर सेकेंड। लेकिन हमें किलोमीटर पर आवर में स्पीड दिखानी है, तो हमने मल्टीप्लाई किया 18/5 से। और 18/5 से हम क्यों मल्टीप्लाई कर रहे हैं वो पिछली वीडियो में बताया था, अभी फिर से बता देता हूं। 1 मीटर इक्वल 1/1000 किलोमीटर, ठीक है। 1 सेकेंड इक्वल 1/3600 आवर। सो पहले मीटर पर सेकेंड में था, मतलब 1 मीटर डिवाइड बाई 1 सेकेंड, मीटर पर सेकेंड। उसको अगर ऐसे लिखेंगे 1 मीटर मतलब 1/1000 डिवाइड बाई 1/3600, ठीक है, किलोमीटर पर आवर। तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं 1/1000 मल्टीप्लाई बाई 3600/1, ठीक है, इतना किलोमीटर पर आवर। सो इसको 2 0 को 2 0 काट लेते हैं, ये 2 18 जा 2 5 जा, सो 1 मीटर पर सेकेंड इक्वल 18/5 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो डायरेक्ट हमने फॉर्मूला यहां पे अप्लाई किया, मल्टीप्लाई कर दिया 18/5 से, तो ये कन्वर्ट हो गया किलोमीटर पर आवर में। सो हमारा आंसर है 42 किलोमीटर पर आवर।
वो जो वहाँ पे इंटू वाला कौन सा? वो उसके ऊपर वाला सर। जो वहाँ पे साइड में इंटू वाला सर, उसको इंटू करके फिर माइनस करना है सर। हाँ हाँ, ये वाला ना। हाँ सर। देखो ये शुरू से देखो बताया था। पहले था 220x/30, सर 220 प्लस x by 30, 325 प्लस x by 39, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिए तो 39 मल्टीप्लाई बाय 220 प्लस x इक्वल 30 मल्टीप्लाई बाय 325 प्लस x। तो हमें मिला 39 मल्टीप्लाई बाय 220 प्लस 39 मल्टीप्लाई बाय x। ठीक है ना। हम जब मल्टीप्लाई करते हैं तो पहले इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। ठीक है, तो ऐसा हमने किया 39 मल्टीप्लाई 220 प्लस 39 मल्टीप्लाई बाय x, और इसको भी 30 मल्टीप्लाई बाय 325 प्लस 30 मल्टीप्लाई बाय x। ठीक है, अभी सारे x जो है यहाँ पे कितना है 39x और यहाँ पे 30x। तो 30x को हम इस साइड ले आए, राइट से लेफ्ट में इसको ट्रांसपोज किया तो वहां पे इसकी वैल्यू प्लस था, यहाँ पे माइनस हो गया। तो 39x माइनस 30x, और ये जो हमारा वैल्यू था इसको हम राइट साइड लेके गए। सो ये हो गया, पहले से यहाँ पे था 30 इंटू 325, ये वाला पहले से था, और उससे हम माइनस करेंगे ये वाला 39 मल्टीप्लाई बाई 220। सो इसको मल्टीप्लाई करके माइनस मैंने डायरेक्ट कर लिया क्योंकि ये जगह कम है, तो ये हमारा वैल्यू है 1170। ठीक है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, इसको इससे मल्टीप्लाई करना है, फिर माइनस करना है। सो 1170, 9x इक्वल 1170, 9x कहां से है 39x माइनस 30x, 9x। सो x इक्वल 1170 डिवाइड बाई 9, जो कि मिला 130 मीटर। ठीक है, उसके बाद हमने वो जो x का वैल्यू इन दोनों में से कोई भी एक इक्वेशन में डाल दिया तो हमें मिल गया अपनी स्पीड, लेकिन स्पीड मिला मीटर पर सेकंड में। उसको हमें कन्वर्ट करना है किलोमीटर पर आवर में, तो हमने मल्टीप्लाई किया 18/5 से, तो हमें मिला 42 किलोमीटर पर आवर। क्लियर?